All India's quest for a medal in Rio has finally ended. Sakshi Malik has scripted history in Rio. The Haryana girl has become the first Indian woman wrestler to win a medal at the Olympics. She won a bronze in the 58 kilo freestyle category. Let's take a look at her journey to the Olympic podium. The drought is finally over. After 12 days, India has risen in Rio. Sakshi Malik, a lass from Haryana, has done what a country had been crying for. She has become the first medal winner in the 2016 Rio Olympics. पूरे देशवासी जो इसके लिए कामना कर रहे थे इतने दिनों से कि हमारे इंडिया में कोई मेडल नहीं है तो आज वो बेटी ने मेडल लेके दिखा दिया और मैं तो यही शुभकामना है कि आने वाले दिनों में वो प्रैक्टिस करे और गोल्ड मेडल लेके आए बहुत खुशी है भारत का नाम रोशन किया है हमारे गांव का नाम रोशन किया है हरियाणा की मिट्टी का पहला मेडल आया है पहली लड़की ओलंपिक में पहला मेडल लेके आई Just like Sushil Kumar in Beijing, Sakshi Malik has won her medal in the repechage round in the 58 kilo category for women. This makes her the first Indian female wrestler to win a medal in the Olympics. What's incredible is that Sakshi fought her way in the medal match. After the first 3 minutes, Sakshi was trailing 0-5. And from there, she bounced back to win 8-5 to secure her medal. What's even incredible is that she had the stamina and strength to take part in 5 bouts in 1 day. In the qualification round, Sakshi beat Malin Madsen 3-1. In the round of 16, she beat Amri Marwa of Tunisia. She lost to Zoloboa Koblova in the elimination round. In the repechage, she beat her Mongolian opponent 12-3 and then the wrestler from Kyrgyzstan 8-5. Remarkably, Sakshi was often found trailing in the opening round and then she bounced back to pin her opponents to win. Finally, India can breathe a sigh of relief. For almost 2 weeks, there were many who came close but could not deliver the knockout punch. And now Sakshi has done just that. Sports Bureau, India Today. An ecstatic Sakshi Malik could not hold back her tears of joy. Consulting editor Boria Majumdar spoke to India's first medal winner in Rio, Sakshi Malik. Let's listen into her. 1 billion plus people, one Olympic medal. Here's the winner. May I please see the medal? Please dikhaye. Sakshi Malik, Olympic medalist. Kaisa lag raha hai? बहुत अच्छा लग रहा है ये अब तक की मेरी बेस्ट फीलिंग है और इसे पाने के लिए मैंने 12 साल रेसलिंग को दिए हैं दिन रात मेहनत की है तो ये मैंने अपना सपना जो सबसे बड़ा था वो आज पूरा किया है जी साक्षी ये ट्राइकलर लेके ओलंपिक मेडल लेके घूमना भागना वो जरा इमोशंस डिस्क्राइब कीजिए सर ये मेरा बहुत बड़ा सपना था सपनों में भी आता था कई बार कि मैं फ्लैग लेके भाग रही हूँ इंडिया का आज से पहले ऐसा नहीं हुआ कॉमनवेल्थ गेम्स में भी मेरा सिल्वर था तो सिल्वर वाले को ऐसा चांस नहीं मिलता तो ये मेरा बहुत मतलब दिल की इच्छा थी कि मैं कभी इंडिया का फ्लैग लेके भागूँ और आज मेरे आज मुझे सुबह से ये था कि मेडल है तेरे हाथ में और तुझे अपनी जो सारी मन की है वो सब पूरी करनी है तो For our viewers, 6 minutes is what Sakshi Malik gets to win that. 5 minutes 47 seconds she was down. आपने 5 minute 50 second में वो point लिया. हम लोग सब pressure में पागल हो रहे थे. Obviously आपको क्या लग रहा था? 5 minutes 50 seconds, 10 seconds to go. क्योंकि मैंने उन 10 seconds में भी हार नहीं मानी थी. 5-5 का score था. बस ये था कि 10 सेकंड में कुछ ना कुछ करना है फिर तो मेडल हाथ से जा रहा है तो मैंने 10 सेकंड में अपना मतलब जीत हाँ सच्ची में बहुत कुछ चेंज हो गया और 10 सेकंड्स ने बहुत कुछ बदल दिया साक्षी ये बताएं इट टेक्स अ लॉट टू विन एन ओलंपिक मेडल बहुत इलस्ट्रियस एथलीट्स आपके पहले फेल कर चुके हैं प्रेशर फील हो रहा था स्पेशली आफ्टर विनेश गॉट इंजर्ड बिल्कुल पहले तो मैं और विनेश हम सब जो मेरी फ्रेंड्स हैं जो यहाँ हैं उनसे बात करते थे कि रेसलिंग में मतलब अभी तक रियो में मेडल नहीं आ रहा क्या हो रहा है तो डेली की निराशा थी कि आज वो हार रहे हैं आज वो हार रहे हैं तो फिर रेसलर्स पे बात आई कि रेसलर्स कुछ करके दिखाएंगे और सुबह फिर विनेश को भी इंजरी होगी तो कहीं ना कहीं मेरा थोड़ा सा माइंड डाइवर्ट हुआ था कि विनेश को इंजरी होगी लेकिन ये था कि अब विनेश को तो होगी वो
कोई बात नहीं, लेकिन अब प्रेशर तेरे ऊपर आ गया है सारा, तो कुछ ना कुछ अभी करके दिखाना ही है। और वरना अगर विनेश को इंजरी ना होती तो उसका 100% मैं मेडल बता रही हूँ, वो मेरे से ज़्यादा दावेदार थी मेडल की, तो उसको इंजरी होगी तो मुझ पर बहुत प्रेशर आ गया, तो मैंने अपना अच्छा करके दिखाया कि अब तो तुझे ही कुछ करना है। And that moment when you know they challenged it, and the judge said in your favor. Describe that moment. Challenge से मुझे फर्क नहीं पड़ा क्योंकि coaches ने पहले ही बता दिया था कि जीत रही है, तो उस challenge का मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि coaches कोई गलत decision थोड़ी बोलेंगे कि तू जीत रही है, उन्होंने तो अच्छे से clear points देखे हैं। तो मैंने जब से ही celebration start कर दिया था कि मैं जीत रही हूँ, उसके challenge का मुझे कोई वो नहीं था। Okay, final question. Please show this medal. आप ये जरा उठा के दिखाइए। मनीष, can you zoom in, please? The country wants to watch this. I keep saying this. 1 billion plus people, one medalist, Sakshi Malik. Let's celebrate you in whatever way. I don't know. Your life has changed. In how? I mean, do you realize you're an Olympic medalist for India, the only one in Rio? अभी तक तो मतलब विश्वास नहीं हो रहा। पर धीरे धीरे टाइम जाएगा तो याद आएगा कि तूने कितनी मेहनत की थी इसके लिए, कितना सेक्रीफाइसेस किए हैं, तो विश्वास होगा और मैं मतलब घर जाके बहुत सेलिब्रेट करना। वर्ड ऑन बबिता, संदीप, योगेश्वर एंड द अदर्स। बहुत ज़्यादा उम्मीद है, अभी तो मेडल्स बाकी हैं, आप देखना कि रेसलिंग में अभी और मेडल्स आएंगे। सो देयर यू हैव इट फ्रॉम द गर्ल हुज ट्रांसफॉर्म्ड एवरीथिंग। इट्स अ नाइट that the party will begin in Rio. You guys are waking up to an Olympic medal, many more to come. Hopefully Sakshi Malik done us proud. Thank you very, very much. Yes, we are all celebrating Sakshi Malik and how, but the celebrations are more so in Rohtak. Let me go across to Rahul Rawat now, who's in conversation at the moment with Sakshi Malik's mother, Sukhbir Malik. Over to you, Rahul. Well, yes, right, Maha. In fact, we are joined by a very, very proud mother, Sakshi's mother. Ma'am, as in fact, I would like my camera person to just pan the medals that are here right in front of us. And her mother is now waiting for Sakshi to come home with that with the most important addition to this. List of medals. मैम, एक बात बताइए कि आपकी कल साक्षी से बात हुई होगी, उनका पहला 2:45 के आसपास उनका बाउट खत्म हुआ, पहली बार आपकी उनसे बात कब हुई, उनका पहला रिएक्शन क्या था आपको उन्होंने सबसे पहले जब फ़ोन किया था? पहली बात उसकी बात जब उसने वेट दिया, कहने लगी मैडम मम्मी मेरा 58 वजन आ चुका है और मैंने वजन दे दिया, अब मैं रेस्ट करूंगी। मैंने कहा ठीक है बेटा, मैं रेस्ट करो, रिकवरी करो। उसके बाद जब जैसे कल मैच खत्म हुआ और वो जो डोप के लिए लेके जाते हैं वहाँ पे, तो तब उसने बात की थी मेरे से। क्या रिएक्शन रहा था उनका तब? उसका पहला रिएक्शन जब, हाँ पहला नहीं था, मम्मी आप अब बहुत खुश हो ना? मैंने कहा मैं तो बहुत ही खुश हूँ, पूरा इंडिया खुश है और जो अपने घर में बिल्कुल देखने लायक माहौल है बेटा, जो एक दूसरे को अपनी खुशियाँ जो जाहिर कर रहे हैं, हमने खूब यहाँ बम पटाखे जलाए हैं, आस पड़ोस के सब इकट्ठे हुए हैं। फिर उसने ये कहा है मेरा तब बस यूँ है कि मैं यहाँ से वापस आ जाऊँ और इंडिया आ जाऊँ और मैं इंडिया में अपना जो मेडल का वो सेलिब्रेशन करा। मैम, आप खुद एक सोशल कॉज के लिए काम करती हैं, हरियाणा में आप यहाँ पर है, कभी आपको ऐसा लगा कि मैं एक ऐसे स्पोर्ट में डाला है अपनी लड़की को कि सोसाइटी से कभी किसी ने कुछ कहा हो, कभी एक मदर आप हैं, कभी ऐसा लगा हो कि यार वो लड़कों के साथ भी ट्रेन कर रही है कहीं चोट लग जाए, कभी ऐसा लगा हो आपको? नहीं, कब मैं वो खिलाड़ी को चोट तो वो तो एक इसका गहना होता है, चोट तो लगती रहती है, बाकी जो अगर वो जब वो खेलती थी वो पूरे ध्यान से खेलती थी, उसके जो कोचिज हैं वो इतने ध्यान से उसका करवाते थे कि बच्चा जो कोचिज लेता है ना वो अपने आप सीख जाता है मैंने कहाँ काम करना है, कितनी उसने स्ट्रेंथ रखनी, कितनी पावर रखनी है। तो चोटिल तो होने को हो जाए, जैसे हमारी विनेश फोगाट होगी, वो उसका भी हमारे लिए हमारे देश के लिए मेडल बहुत है, 100% हम मेडल सोच रहे थे, लेकिन वो जो किस्मत है वो उसने साथ नहीं दी। बाकी चोटिल तो खिलाड़ी होते ही रहते हैं, चोटिल हो जाती है तो देखो इतनी मेहनत करके, अब बच्चा एक ओलंपिक के लिए ही मेहनत करता है और वहाँ जाके चोटिल हो जाए तो कितना बड़ा दुख होता है, उसके लिए हमें बड़ा दुख है। मैम, थोड़ा बताइए शुरुआती दिनों में साक्षी ने कैसे रेसलिंग लिया, आपने उसको रेसलिंग में ही क्यों डाला या उन्होंने रेसलिंग क्यों चुना, ऐसा क्या था जो उनको रेसलिंग की तरफ अट्रैक्ट किया जिसने? नहीं, स्टार्टिंग में उसने गेम का कहा मेरे को गेम करना है, तो मैं उसको स्टेडियम में लेके आई, तो वहाँ मैंने गेम्स तो उसको एथलेटिक्स भी, जिमनास्टिक भी, कई गेम्स दिखाए थे। उसके बाद रेसलिंग हॉल है वहाँ मैंने दिखाया, बच्चे प्रैक्टिस कर रहे थे, कोच थे ईश्वर सिंह भैया,
और उसने जब वहाँ पे लड़कियाँ भी थी और लड़के भी थे, और एक लड़की थी कविता राजस्थान की, वो ही यहाँ ज़्यादा करती थी, दो चार लड़के और थे, उन्होंने देख कर वो इतनी मतलब ये मन में उसका है कि मेरे को तो ये गेम करना। मैंने कहा बेटा ये कुश्ती है, इसमें बहुत हार्ड वर्क है, और जो तू तो अपनी पढ़ाई है, मैं जो तेरे को पढ़ाना चाह रही हूँ कि मैं अपनी तू तो वो इंटेलिजेंट है, मैं तू तो पढ़ाई में बेटा इतनी इंटेलिजेंट है, तू तो अपनी पढ़ाई को कर कर, मैं तेरे को इंजीनियर या डॉक्टर इस तरह बना। वो उसने कहा मम्मी मैं पढ़ाई भी करूँगी और मैं गेम भी करूँगी। फिर उसने रेसलिंग गेम को ही चुना, और उसने इस रेसलिंग गेम चुन के आज अपना पूरा देके मेडल दिया है इंडिया को। 2016 का जो रियो का हमारा सुक्का चला हुआ था, उसने आज इंडिया के लिए एक मेडल झोली में डाला है। और जो उसकी पढ़ाई की रही बात, पढ़ाई उसने एमपीएड और बीपीएड कर चुकी, 70% अबो उसके मार्क्स आए हैं, वो अपने दोनों ही काम में अव्वल रही है। स्टार्टिंग उसने कहा था मम्मी मैं पढ़ाई में बिल्कुल पीछे रहूंगी, जब भी आपको लगे कि मैं पढ़ाई में पीछे हूँ आप मेरी रेसलिंग नहीं करवाना। फिर उसने ऐसा मेरे को मौका ही नहीं दिया कि मैं उसकी किसी बात पे कहूँ बेटा तूने ये करके दिखाया। रेसलिंग का एक बाउट होता है वो 6 मिनट का ही होता है, बट उसके पीछे जो ट्रेनिंग होती है वो महीनों सालों की होती है। तो इतना टाइम मिलता था खाली वक्त में एंटरटेनमेंट के लिए, साक्षी क्या करती थी? ट्रेनिंग में काफ़ी उनका वक्त जाता था, उसके अलावा उनकी क्या शौक हैं कुछ बताइए। ट्रेनिंग में इतना वक्त चला जाता था कि उसके शौक था बस सिर्फ ट्रेनिंग करनी और घर आके टीवी देखना, उसको टीवी देखना पसंद था, और अपनी सिर्फ मेरे को रेसलिंग करनी है, अपना गेम करना और पीटी देखना। वो कभी हमारे साथ घूमने भी नहीं गई, वो तरसती थी कि मेरा कब ऐसा दिन आएगा कि आप लोग कहीं बाहर घूमने चले जाते हो, कभी जम्मू चले जाते हो, कभी अमृतसर चले जाते हो, कभी अब मेरे को कब जाना पड़ेगा। लेकिन फिर कल आज सुबह उसने बात की मम्मी अब मेरा वो दिन आ गया जब तुम कहीं घूमने जाओगे ना मैं आप लोगों के साथ घूमने जाऊंगी। वो कभी उसने शादी अटेंड नहीं की, उसने ये कहा था स्टार्टिंग में से ये उसने बना रखा था कि अगर मेरी एक दिन की भी ट्रेनिंग मिस होती है तो मम्मी मैं एक हफ्ता पीछे चली जाऊंगी। उसने अपना एक दिन की भी ट्रेनिंग मिस नहीं की, वो बहुत ही हार्ड वर्कर, बहुत हार्ड वर्क किया उसने बहुत ज्यादा। तो मैम हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई, इनफैक्ट वील लेट यू एंजॉय दिस मोमेंट एंड सेलिब्रेट दिस मोमेंट। सो दैट वाज महा, दैट वाज साक्षीज मदर, ऑब्वियसली वेरी प्राउड एंड वेरी हैप्पी टू विद द अचीवमेंट of Sakshi Malik. Yes, absolutely. A proud mother there. Many congratulations from our end to Sukhbir Malik. Taking a very quick break now. News and updates will continue. Stay with us.